अभी वॉशिंग मशीन टॉप लोड का कंप्लेन आया है, उसको चेक करने के लिए जाना है। उसमें प्रॉब्लम दिखा रहा है साउंड का, गट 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 आवाज़ कर रहा है, बहुत तेज़ से साउंड कर रहा है। अब जाके पहले चेक करते हैं उसमें प्रॉब्लम क्या है। अभी 3 साल 4 साल हुआ है लेके मशीन को, तभी जाके चेक करते हैं। देखिए इसी तरह साउंड कर रहा है, ठीक है। ये हल्का हल्का साउंड कर रहा है, वो सुन लीजिए, ढक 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 ढक। ये हो गया इसका साउंड, ठीक है। अब इसका आगे का प्रोसेस आपको हम बताते हैं। टॉप लोड वॉशिंग मशीन का कंप्लेन है, इसका जो है साउंड में प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक है। जब वॉश कर रहे हैं तो वॉश में प्रॉब्लम कर रहा है। हाँ, अब इसका पहले बढ़िया से चेक कर लेते हैं, सेंस उन्स कर रहा है कि नहीं कर रहा है वॉशिंग मशीन, कुछ और प्रॉब्लम तो नहीं है। क्योंकि होता क्या है कि थोड़ा कभी कहीं बुलाते किसी और के लिए, हो जाता है कुछ और। चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें तो अभी फिलहाल साउंड का ही प्रॉब्लम बताए, तो साउंड का तो प्रॉब्लम देख लिया है। अभी चेक करते हैं इसका और कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है। सेंस ठीक कर रहा है, पानी वाटर लेवल ठीक ले रहा है। ड्रेन आउट भी चेक कर लेते हैं, वो भी कि ड्रेन आउट कर रहा है कि नहीं। ड्रेन आउट भी अपना सही कर रहा है, तो इसका और कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। स्पिन भी एकदम बहुत बेहतरीन कर रहा है। अब यहाँ पे क्या करना है, चेक करना है बढ़िया से। और जिस कस्टमर का है ये मशीन जो है सेकेंड हैंड लिए थे, ठीक है, न्यू नहीं लिए थे, वो किसी और से लिए थे। तो वो बताएं कि भैया ऐसा प्रॉब्लम है, आप एक बार आके देख लीजिए कि कितना खर्चा बैठेगा इसमें। तो अभी आए हैं, चेक कर रहे हैं कितना खर्चा बैठेगा नहीं बैठेगा। इसका जो है क्लच खराब हो गया, जो मेन होता है क्लच स्पिन में असेंबली, वो खराब हो गया है। उसमें साउंड आ गया है, वो खत्म हो गया, वो एक्सचेंज करना पड़ेगा और उसमें कुछ नहीं कर सकते। अब एक कहानी बताएं तो जितना का बाबू ने उतना का झुंझुना इनका लग गया है, ठीक है। अब पता नहीं अभी आगे का क्या करेंगे, यही इसी को बनाएंगे कि अभी चेंज करेंगे। अभी बताए तो कुछ नहीं है, बोले कि आपको फ़ोन करेंगे सोहेल भाई, अभी हम वेट कर रहे हैं। कल चेक करके आए हैं, अभी तक तो फ़ोन किए नहीं। देखिए आवाज़ सुनिए कैसा आवाज़ कर रहा है, ढक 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 ढक, ये आवाज़ कर रहा है। इसका जो क्लच है ये ख़राब हो गया है। ज़्यादा मशीन का हुआ नहीं है, 7 साल हुआ है, लेकिन इनके पास अभी ये लिए हैं 1 सप्ताह भी नहीं हुआ। मतलब पता नहीं, अब कस्टमर से बात करेंगे कि रिटर्न करना है, एक्सचेंज करना है, क्या करना है। फिलहाल हम अपना चेक करके सारा चीज़ बता दिए हैं, कितना इतना खर्चा लगेगा। अगर आपको बनवाना होगा तो कॉल कर दीजिएगा, आ जाएंगे बना के चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। 6.5 kg का वॉशिंग मशीन टॉप लोड है। यहाँ टाइमिंग तो ठीक ले लिया, 36 मिनट चेक कर लिए हैं। चेक करने के बाद कस्टमर को बता दिया एस्टिमेट कितना लगेगा नहीं लगेगा। आपको जैसा लगेगा आप हमको कॉल कर लीजिएगा, फिर आपके पास हम आ जाएंगे।